इंदु, मैं नदी पर जा रहा हूँ। जी 2 घड़ी और ठहर जाओ, चूल्हे पर लाल चाय चढ़ाई है, पीकर चले जाना। हाँ बेटा सरजू, ऐसे सवेरे के पहले आहार से मुंह मोड़कर नहीं जाते। सरजू कमालपुर गांव में अपने गरीब परिवार के साथ नदी के पास ही झोपड़ी डालकर रहता था। बदलते समय के साथ गांव के हर परिवार ने नया और पक्का घर बनवा लिया था, जबकि सरजू का गरीब परिवार आज भी उस कच्ची मिट्टी की झोपड़ी में ही अपना दिन काट रहा था। ऐसे में लोगों के मैले कपड़े धोकर गरीब सरजू किसी तरह अपनी बूढ़ी माँ और बीवी बच्चों का पेट पाल रहा था। सरजू के 2 बच्चे थे, डुग्गू और सपना, जो बहुत समझदार थे। ये लो जी, चाय पी लो। पिताजी होली आने वाली है, इस बार आप मुझे रंग गुलाल दिलाएंगे ना? आपने वादा किया था। 4 साल के डुग्गू की आंखों में होली की उम्मीद लगी देखकर सरजू बोझिल मन से कहता है, बेटा, अभी तो होली में 2-4 दिन का समय है। जैसे मुझे पैसे मिलेंगे ना, मैं तेरे लिए खूब सारे रंग गुलाल और पिचकारी लाकर दे दूंगा। हाँ? इस उम्मीद भर से ही डुग्गू खुश हो जाता है। इसके बाद सरजू गंदे कपड़ों की गठरी माथे पर उठाए नदी की ओर चल देता है। तभी सपना कहती है, रुकिए पिताजी, मैं भी आपके साथ चलती हूँ। हम दोनों साथ मिलकर कपड़े धोएंगे तो ज्यादा पैसे आएंगे, फिर हम भी होली मनाएंगे। थोड़ी देर में दोनों नदी पर आकर कपड़े धोने लगते हैं, जहाँ नदी के थोड़ी दूरी पर अमीरों के बच्चे होली खेल रहे होते हैं। यह कितना मजा आ रहा है ना? हाँ रोहित, मुझे तो होली का त्योहार बहुत ही ज्यादा पसंद है। पता है, होली के लिए डैडी मेरे लिए शहर से ढेर सारे नए और महंगे कपड़े लाए हैं और अलग अलग रंगों की पिचकारियां भी लाए हैं, गुब्बारे भी लाए हैं और गुलाल भी लाए हैं। उनकी बातें सुनकर सपना का मन उदास हो जाता है। वह दुखी होकर नदी से बातें करने लगती है। तुम्हें पता है प्यारी नदी, मुझे और मेरे भाई डुग्गू को भी होली खेलना बहुत पसंद है, पर हम गरीबों के पास इतने पैसे ही नहीं जो होली मना सके, इसलिए हमारे घर में पकवान भी नहीं बनता। रोज नमक से रोटी खानी पड़ती है। सपना अपने घर की गरीबी और दुख की बातें उस नदी से किया करती थी। गुजरते दिन के साथ होली के लिए हर कोई अपने पक्के घरों को पेंट कराते हैं। बाजार रंग गुलाल से सज धज कर तैयार हो जाता है। होलिका दहन की शाम पूरा गांव प्रांगण में इकट्ठा होता है, तो वहीं वह गरीब परिवार अपनी झोपड़ी में उदास बैठे होते हैं। तभी डुग्गू जिद करते हुए बोला, माँ, पिताजी, दादी माँ, चलो ना, हम भी होलिका दहन देखने चलते हैं, सभी वहाँ रंग खेल रहे हैं। डुग्गू, हमें वहाँ जाने की इजाजत नहीं, वो अमीरों की होली है। अमीर हो या गरीब, दादी माँ, होली तो सबके लिए है। चल डुग्गू, हम चलते हैं। दोनों होली खेलने मैदान में आते हैं, जहाँ सभी एक दूसरे को रंग गुलाल लगाकर गुजिया खिला रहे थे। ये खोए की गुजिया कितनी टेस्टी बनी है। मेरी माँ ने तो मेरे मनपसंद रस भरे मालपुआ बनाए हैं और अभी तो और पकवान बन रहे हैं। पकवान देखकर मासूम डुग्गू उनके पास आकर ललचाते हुए बोला, क्या तुम मुझे भी गुजिया दोगे? मुझे भी खाना है। तभी वो सब हंसी उड़ाकर बोलते हैं, देख देख पूजा, ये गरीब भिखमंगा कैसे हाथ फैलाकर पकवान मांग रहा है। लगता है इन गरीबों के घर में पकवान नहीं बने होंगे, पैसे वैसे तो होंगे नहीं, धोबी के जो बच्चे हैं। ये सुनकर सपना रोते हुए कहती है, धोबी के बच्चे हैं तो क्या, हम भी इंसान हैं, हमें भी होली खेलने का हक है। अच्छा, तो तुम्हें होली खेलनी है, हम खेलेंगे होली तुम्हारे साथ। सच में भैया, आप मुझे और मेरी दीदी को होली खिलाओगे? दीदी, मुझे ये मालपुआ दोगी, मुझे खाना है। और ले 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 ले, मालपुआ खाएगा? पर ये तो नीचे गिर गए। कोई बात नहीं, उठाकर खा ले। वैसे भी तुम जैसे गरीब बच्चों को तो नीचे का गिरा उठाकर खाने की आदत होती है। मालपुए के आगे मासूम डुग्गू को कुछ समझ नहीं आता। वह उसे झाड़कर खाने लगा, तो वहीं बाकी सब अमीर बच्चे सपना को कीचड़ में डुबो देते हैं। ये क्या कर रहे हो तुम सब? छोड़ो मुझे। क्यों, तुझे तो होली खेलनी थी, कैसी लगी कीचड़ की होली? छोड़ दो मेरी
फिर वह डुग्गू को भी कीचड़ लगा देते हैं और नदी पर लाकर डुग्गू को धक्का दे देते हैं। हैप्पी होली। दीदी मुझे बचाओ, मैं डूब रहा हूँ। डुग्गू को नदी में डूबता देखकर सपना पानी में छलांग लगा देती है। डर मत डुग्गू, मैं आ रही हूँ। नदी की गहराई में डूबते हुए दोनों बेहोश हो जाते हैं। जब उनकी आंख खुलती है तो वह खुद को ही नदी की जादुई दुनिया में पाते हैं, जहाँ पूरी जादुई नगरी रंग गुलाल और पकवानों की थाल से सजी हुई थी। दीदी ये हम कहाँ आ गए हैं? यहाँ तो पानी ही पानी है। वही तो डुग्गू, अजीब बात तो ये है कि हम यहाँ सांस ले पा रहे हैं। तभी वहाँ एक देवी प्रकट होती हैं। घबराओ नहीं, तुम दोनों जादुई नदी की दुनिया में हो। ये रंग गुलाल, पिचकारी और ये सारे पकवान तुम्हारे लिए हैं। खेलो, आज तुम्हारा जितना मन चाहे उतनी होली खेलो। दोनों गरीब भाई बहन खुशी से खूब होली खेलते हैं। डुग्गू देख, पिचकारी से मैं पूरी तरह भीग गई हूँ। रुक जा, वरना मैं भी तेरे चेहरे पर गुलाल मल दूंगी। पहले पकड़ के दिखाओ। काफी देर तक दोनों जादुई नदी में होली खेलते हैं। नदी देवी, हमें जाना होगा, बहुत देर हो गई है, लेकिन हम कल भी आएंगे। ठीक है, जाओ। जैसे ही दोनों जादुई नदी की नगरी का फाटक पार करते हैं, वह नदी से बाहर आ जाते हैं और रंग गुलाल में भीगे घर आते हैं, जहां इंदु चिंता जताते हुए कहती है, मेरे बच्चों कहाँ चले गए थे तुम दोनों? पता है मैं कब से तुम्हारी बाट जो रही थी। और तुम्हें ये रंग गुलाल खेलने को किसने दिया? दोनों उन्हें जादुई नदी के बारे में बताते हैं। जादुई नदी? क्या सचमुच में ऐसी भी कोई दुनिया है? हाँ दादी माँ, हमने वहाँ खूब होली खेली, वहाँ गरीबों को सताया भी नहीं जाता। जादुई नदी के बारे में जानकर उस गरीब परिवार के आंखों में होली खेलने की उम्मीद उजागर हो जाती है। अगर ऐसा है तो इस गांव का हर गरीब परिवार वही चलकर कल होली मनाएंगे। सरजू गरीबों के द्वार द्वार जाकर उन्हें जादुई नदी में होने वाला होली का न्योता देते हैं। भोर होते गांव के सब गरीब परिवार नदी पर आते हैं और तभी नदी को देखते अजीत की पत्नी धनिया ने कहा, ए जी, ये नदी तो बड़ी गहरी दिखाई पड़ रही है, कहीं डूब गए तो? हमको तो नहीं लगता कि इस नदिया के पार कोई दूजी दुनिया होगी। धनिया देख, होली खेलने की उम्मीद से ही हमारे बचवा के चेहरे पर कितनी मुस्कान है। फिर सभी गरीब परिवार एक दूसरे का हाथ पकड़कर नदी में छलांग लगा देते हैं। अगले ही पल वह एक फाटक से जादुई नायाब नदी की दुनिया में पहुंच जाते हैं, जहां द्वार पर जलपरी पहरुए खड़े थे। हमारी जादुई नदी नगरी में हम आप सबका स्वागत करते हैं। नदी में होली के लिए इतनी साज सजावट देखकर सभी गरीब परिवार के दुखी चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। तभी नन्हा पिंकू हाथ छुड़ाकर दौड़कर थाल में से ढेर सारे पकवान उठाकर खाने लगता है। अरे वाह, ये पकवान कितने स्वादिष्ट, कितने मीठे हैं। हाँ पिताजी, आप भी खाओ ना। सब हबड़ हबड़ कर पकवान खाने लगते हैं। बूढ़ी गोदावरी छलकते आंसुओं से कहती है, आज बरसों बाद हम गरीबों की होली रंग भरी है और हमने भी पकवान खाया है। चलो माँ, होली खेलते हैं। नदी में रहने वाले पेड़ पौधे भी होली के नीले पीले रंगों में रंगे थे। सब गरीब परिवार रंगों भरी थाल से एक दूसरे को गुलाल मलते हैं। होली की बधाई हो इंदु। आपको भी जी, सालों बाद ऐसी मन भावनी होली खेली है। फागुन आयो मस्ती लायो, मार भरी पिचकारी सारा रा रा, जोगीरा सारा रा रा। अरे कहाँ भागती हो, आज तो तुमको जम के रंग डालेंगे। तभी एक तेज प्रकाश के साथ नदी की देवी प्रकट होती हैं। तुम सबको खुश देखकर मुझे प्रसन्नता हुई। धन्यवाद नदी देवी, आपने हम गरीबों की होली को खुशी भरा बनाया, वरना कमलपुर गांव में अमीरों को ही होली का न्योता दिया जाता है। हम गरीबों की होली बिना रंग गुलाल खेले सूनी ही बीत जाती है। ये कहते हुए सरजू की आंखों से गरीबों की छटा आंसू बनकर छलछल आ जाती है। तभी नदी देवी कहती हैं, सरजू,
इस जादुई नदी की दुनिया के द्वार तुम गरीबों के लिए हमेशा खुले हैं और अब से तुम हर साल यहीं आकर होली मनाना। ये सुनकर गरीबों का मन खुशी से झूम उठता है। सब नदी में होली खेलकर वापस लौटते हैं और अब सब हर साल नदी में ही होली खेलने जाया करते थे।